Hello children, on the last video we already covered Hampi, the Vijayanagara's empire and capital city. Today we will read two important port towns, that is Surat and Masulipatnam. Why they are so important and still they are important, why it is so, we will read today. So without wasting our time, let's get started. So here is the picture of port town Surat. Surat is known for their trading, and it is situated in Gujarat, and it was the administrative headquarter of Surat district that time. It is called that in Mahabharata, when Lord Krishna returned from Mathura to Dwarka, he stayed here. And under the Britishers, it is very famous for the trading. And Hindu rulers, Chalukyas, controlled these poor town till the 12th century. And in the 12th century, Qutbuddin Aibak acquired this Surat town. In the 15th and 16th century, the city was known as Suryapur. Later on, Muslim changed its name and called Bandar-e Khubsurat, means the beautiful port town, which was shortened to a Surat. And 19th to 20th century, Surat remained an important center for trading industry. The chief industries being textile industry, rice, cotton, and paper mills. There were several retail and wholesale shops which used different types of cotton textiles, especially those with gold lace border, very become famous all over the world. So it's Surat is called Manchester of India. It emerged also chief commercial cities of India. Later on, it was occupied first by the Portuguese, then by the Britishers. And in 17th and 18th century, the Surat developed by the Britishers. Next, we have Masulipatnam. Earlier, Masulipatnam is situated in Andhra Pradesh, near Andhra Pradesh. It is the eastern coast. And Masulipatnam means Machlipatnam. क्योंकि यहाँ पे लोग क्या करते थे, मछलियाँ पकड़ते थे. Masulipatnam is famous port city and for known for its kalamkari textile and printing creating by the using vegetable dyed. Vegetable dyed से जो बने. Okay children, in the last video already learned about the Hampi, the capital town. Today the two town is remaining, Surat and Masulipatnam, जिसको Machlipatnam भी कहा जाता है. Machlipatnam से नाम से ही शो हो रहा है कि मछली का कुछ रहा होगा, तो Machlipatnam में मछलियाँ पकड़ी जाती थी और एक तरह का वो सी के आगे, कोस्टल के आगे एक टाउन था छोटा सा. सो वी विल रीड अबाउट द सूरत एंड द Masulipatnam, बोथ आर पोर्ट टाउन. पोर्ट टाउन हम पहले ही बात कर चुके हैं. पोर्ट मतलब जो समुद्र के किनारे तट पे जो जगह होती थी, जहाँ पे सामान उतारा जाता था या रखा जाता था, एक जगह, एक टाउन जिसमें ट्रेडर्स को रहने की, खाने की भी जगह मिल जाए और जो शिप से सामान उतार के स्टोर कर सकें. तो जो धीरे धीरे डेवलप होता गया एरिया, वो पोर्ट टाउन बनता गया. तो सूरत पोर्ट टाउन था. ओके, जो ब्रिटिशर्स, डचेस और पोर्तुगीज तीनों के लिए इंपॉर्टेंट था सूरत में. और यहाँ पे टेक्सटाइल मिल्स भी काफ़ी डेवलप हुई, जिसमें कॉटन डायरेक्ट लोड हो जाता था, इजी होता था उनको शिपिंग करना, शिप में डालना ब्रिटिशर्स को. और Masulipatnam भी ईस्ट साइड का जो एरिया है ना, वो इसमें पोर्ट टाउन में इस्टेब्लिश हो गया. अब सूरत जो है वो, इसकी हिस्ट्री इंटरेस्टिंग है, महाभारत टाइम से ही है. तो सूरत इज़ ए पोर्ट सिटी, है ना, अभी भी ट्रेडिंग टाउन अभी भी है. टेक्सटाइल और साड़ियों के लिए, कॉटन मिल्स के लिए, कॉटन फाइबर वर्क के लिए अभी भी जाना जाता है सूरत. और डायमंड पॉलिशिंग का भी काम होता है यहाँ पे अभी भी, एट प्रेजेंट भी. Masulipatnam अभी छोटा सा टाउन है. सो सूरत इज़ ए पोर्ट सिटी सिचुएटेड इन गुजरात. गुजरात में है, हम ये पहले पढ़ चुके हैं. ओके, और ये इसकी क्या हिस्ट्री है. द सिटी इन महाभारता, व्हेन कृष्णा स्टॉप्ड एट दिस प्लेस. महाभारता में कृष्ण जी यहाँ रुके थे. कब, जब ड्यूरिंग हिज जर्नी फ्रॉम मथुरा टू द्वारका. जब मथुरा से द्वारका जा रहे थे तो रास्ते में इस जगह रुके थे. ओके, एंड अराउंडेड 610 AD
इट रिमेन्ड अंडर द हिंदू रूलर और 610 ईस्वी के आसपास वो हिंदी रूलर्स के अंडर रहा. अब 12th सेंचुरी में मुस्लिम्स आ गए थे तो इन द 12th सेंचुरी कैप्चर्ड बाय कुतुबद्दीन ऐबक. कुतुबद्दीन ऐबक जो गवर्नर था उसने एक्वायर कर लिया गोरी के. उसके बाद 15th और 16th सेंचुरी द सिटी इज़ नोन एज सूर्यापुर. 15th और 16th सेंचुरी में उस सूरत का पोर्ट का नाम हो गया सूर्यापुर, है ना, जो हिंदू रूलर्स ने रखा होगा कुतुबद्दीन ऐबक के जाने के बाद. फिर मुस्लिम रूलर्स चेंज्ड हिज नेम एंड बंदर ए खूबसूरत. उसके बाद मुस्लिम रूलर्स आ गए यानी कि मुगल्स आ गए. मुगलों ने उनका 16th और 17th और 15th सेंचुरी में उसका बंदरगाह तो था ही, है ना, हिंदी में बंदरगाह कहते हैं पोर्ट टाउन को, उसका नाम रख दिया बंदर ए खूबसूरत. बंदर ए का मतलब ये मंकी वाला बंदर नहीं, है ना, बंदर का मतलब होता है बंदरगाह. कभी तुम वो सोचो कि बंदर मतलब मंकी, नहीं, बंदर मतलब बंदरगाह और खूबसूरत मतलब ब्यूटीफुल, कि ऐसा बंदरगाह जो कि खूबसूरत है. तो इनको बोलने में दिक्कत होती थी, इतना लंबा नाम कैसे बोलेंगे, बंदर ए खूबसूरत, बंदर ए खूबसूरत बहुत बड़ा नाम है, तो इसको छोटा करते करते सूरत हो गया. सो द मुगल कैप्चर्ड सूरत इन द 1573 में ये मुगलों के अंडर में आ गया, क्योंकि ट्रेडिंग के करने के लिए जगह तो चाहिए, है ना, सामान ढोने और लोड करने में. एक जगह ज़मीन पे तो आप रोकोगे, आप ऐसे थोड़ी ये शिप ज़मीन पे चलने लग जाएगी या सामान सारा पानी में तैरने लग जाएगा. हमें कुछ तो कोस्टल पे कुछ चीज़ें जगह चाहिए जहाँ हम बेयर हाउस रख सकें, स्टोर रख सकें, जहाँ ट्रेडर्स रुक सकें, रह सकें, खा पी सकें. तो ऐसे वो जगह डेवलप होती गई. बिसाइड बींग ए सेंटर ऑफ कॉटन हैंडलूम. और सूरत में अब क्या क्या होता था उस टाइम 16th और 17th सेंचुरी में, मुगलों के अंडर में के बाद किसके पास चला गया, डचेस का, डचेस के अंडर के बाद वो चला गया ब्रिटिशर्स और पोर्तुगीज के पास. कॉटन हैंडलूम्स के वहाँ पे सेंटर्स थे. ओके, सिल्क, ब्रॉकेट, एम्ब्रॉयड्री फैब्रिक. सूरत बिकेम फेमस एज ए डायमंड कटिंग एंड पॉलिशिंग सेंटर. और एम्ब्रॉयड्री, ब्रॉकेट्स के काम, कपड़ों पे काम, टेक्सटाइल फाइबर्स, ये सब वहाँ पे होते थे. और डायमंड की कटिंग के लिए भी वो फेमस था, आज भी फेमस है. और उस टाइम मशीनें इतनी एडवांस नहीं थी कि वो क्लाइमेट फेवरेबल हो, तो वहाँ पे जो सूरत का जो ह्यूमिड वाला क्लाइमेट था वो फाइबर के लिए एकदम फेवरेबल था. फाइबर वहाँ पे टूटता नहीं था. अगर ड्राई क्लाइमेट में जाए तो फाइबर जो बनते हैं, यॉर्न बनते हैं कॉटन से, वो टूटने का डर रहता है. तो यहाँ पे फेवरेबल क्लाइमेट कंडीशन भी थी सूरत पे, हमेशा ह्यूमिडिटी और जो टेम्परेचर चाहिए था फाइबर के लिए वो उचित था, है ना. और यहाँ पे ये सब भी होते थे, एम्ब्रॉयडरी वर्क, सिल्क के कपड़े बनना, धागे बनना, बेडशीट बनना, फाइबर्स, साड़ियाँ अभी भी बनती है, साड़ियों के लिए आज भी फेमस है सूरत. टेक्सटाइल इंडस्ट्री आज भी बहुत बड़ी है. एम्पोरियम है, बहुत सारे बड़े बड़े एम्पोरियम हाउसेज हैं. एम्पोरियम हाउसेज हो गए एक तरह से, जहाँ पे इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट करके सामान रखा जाता है, बेयर हाउस, है ना. तो वो एम्पोरियम तो वो, और डायमंड पॉलिशिंग का अलग एक फील्ड हो गई. Different craftsmen have organized themselves into guild and promote their goods. और वहाँ पर सूरत में different craftsmen मतलब different व्यापारी, different कारीगर एक guild, एक group organize कर लिया. group मतलब जैसे emporium हो गया, है ना, राजा emporium, तो मतलब बहुत सारा काम एक जगह store कर लिया. तो बहुत सारी organization बना ली उन्होंने, guild बना लिए व्यापारियों ने, to promote their goods. किस लिए? अपना goods को promote करने के लिए, अपने sell, अपने objects को promote करने के लिए, sell करने के लिए, और better relation के लिए, आपस में व्यापारियों के better relation के लिए. आज भी देखो तुम चूड़ी market में, अलवर का example ले तो चूड़ी market में व्यापारियों का group बना हुआ है, है ना. वो इसीलिए कि किसी को कोई प्रॉब्लम हो तो सब एक साथ हो, प्रशासन को अपनी समस्या रख सके. तो एक गिल्ड ऑर्गेनाइज हो गया जहाँ पे कि व्यापारी अपनी समस्या और अपने बारे में बात करते थे और अपने गुड्स जो अपने ऑब्जेक्ट हैं उसको प्रमोट करते थे सेल आउट करने के लिए. तो दैट इज़ द थिंग एल्स इन सूरत. अब चलते हैं मसौलीपट्टनम. मसौलीपट्टनम का सीधा सीधा लोकल लैंग्वेज का मतलब होता था मछलीपट्टनम, है ना, मछली पकड़ने वाला तट. पट्टनम मतलब तट, एज, जहाँ पे मछली पकड़ी जाती है. और एक्चुअली मसौलीपट्टनम फेमस था फिशिंग के लिए. वहाँ पे कोस्टल पे फिशिंग होती ही है, फिशिंग भी एक ट्रेडिंग का एक है पॉइंट, वहाँ पे मछली पकड़ी जाती थी. और ये भी कहा जाता है कि उसका छोटा सा जब टाउन रहा होगा उसके गेट पे एंटर होने से पहले उनकी गेट पे एक मछली की आई से डेकोरेट कर देते थे उस गेट को, इसलिए गेटवे ऑफ डेकोरेटिंग द आई विद द आई ऑफ फिश, इसलिए उसको मछलीपट्टनम कहा जाने लगा. मसौलीपट्टनम भी पोर्ट सिटी है, है ना, कोस्टल पे है, ऑन द कॉर्मेंटल कोस्ट पे था, साउथ ईस्ट कोस्ट ऑफ इंडिया. आपके मैप में दिया हुआ है, देखना आप तीनों मैप में करना भी है बेटा, हम्पी, सूरत और मसौलीपट्टनम, आपके अलग से मार्क दिया हुआ है बुक में.
साउथ ईस्टर्न कोस्ट में इंडिया में अलग से है. इट्स नेम फ्रॉम द गेट वे विच डेकोरेटेड विद द आईज ऑफ फिश. इसका नाम कैसे पड़ा कि उसके एंटर होने से पहले एक गेट बनाया गया, उस गेट पे हमेशा एक आईज लगती थी डेकोरेट करने के लिए फिश की, इसलिए फिश इनको हिंदी में कहते हैं. मछली तो वो मछलीपट्टनम हो गया, मछलीपट्टनम करते करते मसूलीपट्टनम हो गया. इट इज़ सेड मसूलीपट्टनम वॉज फाउंडेड बाई ट्रेडिंग अरब्स इन 14th सेंचुरी हु फाउंड देयर वे ऑन द रेड सी. ये कहा जाता है कि 14th सेंचुरी में अरब्स में अरब्स जो थे उन्होंने इसको फाउंड किया सी, रेड सी में जाने के लिए रास्ता, उसका रेड सी की तरफ जाने के लिए वहाँ उन्होंने एज पे एक टाउन बसाया. इट बिकेम फ्लोरिशिंग सी पोर्ट ड्यूरिंग द टाइम ऑफ सतवाहनाज. और सतवाहनाज जो रूलर्स थे 14th सेंचुरी के बाद, उसके बाद भी ये एक सी पोर्ट रहा, फेमस रहा. और 17th सेंचुरी में इट बिकेम ए सेंटर ऑफ डच, इंग्लिश एंड फ्रेंच. और 17th सेंचुरी में हमारे पास ब्रिटिश आ गए थे, ट्रेडर्स पोर्तुगीज भी थे, फ्रेंच भी थे, सारे ट्रेडिंग सेंटर्स थे उनके, ट्रेडिंग के लिए आ गए थे वो. तो वो एक फेमस सेंटर उनका स्टैब्लिश हुआ मसूलीपट्टनम. और उसके बाद ये तो थे पुराने टाउन, उसके बाद न्यू टाउन्स एंड ट्रेडर्स भी आते गए ग्रेजुअली. और उनमें से न्यू टाउन्स एंड ट्रेडर्स में आता है मुंबई, चेन्नई एंड कोलकाता, है ना. उनका नाम पहले कुछ अलग था. इन द 16th एंड 17th सेंचुरी न्यू ट्रेडर्स फ्रॉम द यूरोपियन कंट्रीज अपियर्ड इन द होरिजन इंडिया. 16th और 17th सेंचुरी में बहुत सारे यूरोपियन कंट्रीज आ चुके थे, हमें टेक्सटाइल मिल्स और ये सब बहुत अच्छे ट्रेडिंग हो रही थी, हमारा माल बाहर ले जा रहे थे, ब्रिटिशर्स बिल्कुल चारों तरफ से बिजनेस करने में लगे हुए थे. द डच सेटअप देयर एस्टैब्लिशमेंट एट चिनसुरा बंगाल. और डचेज ने, क्योंकि आपस में दोनों क्लैश होने लगे, ब्रिटिशर्स बोले हमारे एरिए से हटो, डच बोले हमारे एरिए से हटो, पोर्तुगीज, तीनों आपस में लड़ने लगे. तो डचेज ने बंगाल में चिनसुरा में सेटअप किया, नागापट्टनम ईस्ट कोस्ट में स्टैब्लिश किया जो कि प्रेजेंटली आंध्र प्रदेश में है. आंध्र प्रदेश और बंगाल में उन्होंने अपने अपने ट्रेडिंग टाउन बनाए. और मद्रास जो कि पहले छोटा सा गांव था जो प्रेजेंट में चेन्नई कह जाता है, और बॉम्बे जो कि अब क्या हो गया, मुंबई हो गया, और कैलकटा. दीज फोर सिटीज लेड डाउन द फाउंडेशन बाय द ब्रिटिशर्स. उन्होंने इंग्लिश ने ये डेवलप किया. मद्रास पहले डच के अंडर में था, तो डचेज इसकी भी इंटरेस्टिंग स्टोरी है ना. और कोलकाता और इंग्लिश मुंबई को इंग्लिश ने स्टैब्लिश किया था. दे एक्वायर बॉम्बे फ्रॉम पोर्तुगीज एज ए पार्ट ऑफ डॉवरी ऑफ चार्ल्स सेकेंड इन द किंग ऑफ लैंड. चार्ल्स सेकेंड की जब मैरिज हुई थी तो ये बॉम्बे जो है छोटा सा विलेज था, ये पोर्तुगीज के अंडर कंट्रोल था. और जो तट पे जो जो भी एरिया हो, डेवलप्ड हो या चाहे नहीं हो, वहाँ पे फैसिलिटी हो तो हर कोई चाहेगा वो एक्वायर करने. तो तट पे छोटा सा गांव मुंबई या बॉम्बे, ये पोर्तुगीज से चार्ल्स सेकेंड अपनी शादी में एज ए डॉवरी, एज ए गिफ्ट के रूप में उन्होंने ले लिया कि हमें बॉम्बे दे दो, क्योंकि भाई शादी हुई है तो आप कुछ तो दोगे. तो उन्होंने पोर्तुगीज से ले लिया और फिर ग्रेजुअली उन्होंने डेवलप किया एज ए पोर्ट सिटी. अभी रिसेंटली उनका नाम चेंज हुआ है, मुंबई हो गया बॉम्बे से. तो बॉम्बे ऐसे पोर्तुगीज से ले लिया था ब्रिटिशर्स ने, और मद्रास को ब्रिटिशर्स ने डेवलप किया. और इन 1698 दे फाउंडेड पोर्ट सिटी कैलकटा. और ब्रिटिशर्स ने ही कैलकटा को डेवलप किया, इस्टेब्लिश किया. कहाँ, कौन सी टाइम, 1698 में पोर्ट सिटी, क्योंकि उनके ही काम आती थी ये यूरोपियन, उसमें इंग्लैंड में ले जाने के लिए और अदर कंट्रीज में ले जाने के लिए. यहाँ ये तीनों इंपॉर्टेंट टाउन थे, कोलकाता, मुंबई और चेन्नई. तो ब्रिटिशर्स ने बाद में इनसे, पोर्तुगीज और डचेस से लेके और डेवलप किए. कुछ खुद ने बनाए, कोलकाता और मद्रास उन्होंने खुद ने बनाया, मुंबई उन्होंने पोर्तुगीज से ले लिया था. तो इस तरीके से ये नए टाइम के ट्रेडिंग टाउन स्टैब्लिश हो गया 17th और 16th सेंचुरी में. नाउ चिल्ड्रन कम टू द गिव रीज़न. गिव रीज़न ही बच्चे हैं इस चैप्टर के, तो आपको ये बुक में करने हैं और एक मैप करना है. मर्चेंट ऑर्गेनाइज देमसेल्व्स इनटू गिल्ड. एक मर्चेंट गिल्ड में क्यों ऑर्गेनाइज करते थे, बिकॉज टू प्रमोट देयर गुड्स एंड टू हैव बेटर ट्रेड रिलेशन विद अदर्स. दूसरों से ट्रेड रिलेशन को बेटर करने के लिए और अपने गुड्स को प्रमोट करने के लिए. मसूलीपट्टनम इज कॉल्ड सो. मसूलीपट्टनम को मसूलीपट्टनम क्यों कहा जाता है, क्यों, अभी अपन ने पढ़ा आंसर. The gateway which was decorated with the eyes of fish called Machli in a local language. उनकी, क्योंकि उसके गेट पे एंटर जहाँ से करते हैं टाउन में, उस गेट पे फिश की आँख लटका दी जाती थी, डेकोरेट की जाती थी, और वहाँ फिशिंग भी होती थी बहुत लार्ज स्केल पे, इसलिए वो मछलीपट्टनम था. सूरत इज ऑफन कॉल्ड मैनचेस्टर ऑफ ईस्ट. ईस्ट का मैनचेस्टर कहा जाता है. आपको पता है मैनचेस्टर बहुत फेमस है टेक्सटाइल इंडस्ट्री के लिए और कॉटन क्लोथिंग के लिए. तो सूरत, हमारे इंडिया में मैनचेस्टर सूरत को कहा जाता है आज भी. क्यों कहा जाता है,
ऑब्वियसली सेम रीजन है, या टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज आर फेवरेबल कंडीशन है बिकॉज सूरत इज वेल नोन फॉर इट्स कॉटन प्रोडक्शन. ठीक है, कॉटन प्रोडक्शन बहुत लार्ज उस पर होता है, टेक्सटाइल मिल्स हैं यहाँ पे, और फेवरेबल क्लाइमेट कंडीशन है, और फेवरेबल क्लाइमेट कंडीशन है जो कि कॉटन इंडस्ट्री के लिए चाहिए, वो उपयुक्त है. इसलिए सूरत इज ऑफन कॉल्ड मैनचेस्टर ऑफ ईस्ट. ये आपको कॉपी में करने हैं. नाउ द चैप्टर इज ओवर एंड आई होप यू आर रीडिंग वेरी वेल चिल्ड्रन. ऑल दिस चैप्टर आर कमिंग इन द नेक्स्ट एग्जाम, सो बी रेडी, बी प्रिपेयर एंड डू योर होमवर्क विद इन टाइम. थैंक यू.